ईरान ने ड्रोन और मिसाइल प्रोग्राम इसलिए मजबूत किया क्योंकि इस हिकमत अमली से अमेरिका और इसराइल को माली और दिफाई तौर पर ज़्यादा नुकसान हो सकता है। मिसाल के तौर पर ईरान का शाहिद 136 ड्रोन तकरीबन 20,000 से 50,000 डॉलर में तैयार हो जाता है, लेकिन उसे गिराने के लिए अमेरिका या इसराइल को महंगे दिफाई निज़ाम इस्तेमाल करना पड़ते हैं, जैसे पैट्रियट मिसाइल डिफेंस, आयरन डोम, जिनके इंटरसेप्टर मिसाइल की कीमत लाखों या बाज़ औक़ात मिलियन डॉलर तक होती है। इस तरह अगर ईरान बड़ी तादाद में सस्ते ड्रोन और मिसाइल भेजे तो दिफा करने वाली फ़ौज को उन्हें रोकने के लिए कई गुना ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है, जिससे अमेरिका और इसराइल के दिफाई अखराजात तेज़ी से बढ़ सकते हैं और इनके फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम पर भी ज़्यादा दबाव पड़ सकता है। और ईरान ने ये एक बेहतरीन स्ट्रेटजी बनाई है जिससे अमेरिका और इसराइल को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है, और अगर ये महीनों तक जारी रही तो सबसे ज़्यादा नुकसान अमेरिका और इसराइल का होगा।